सो गाइज हम लोग आए थे चरका पार्क में घूमने के लिए, तो हमको गांधी जी का 3 बंदर दिख गया है। तो बहुत वीडियो में सुना है कि गांधी जी का 3 बंदर जो है क्या दर्शाते हैं क्या नहीं। तो हमको एक भैया दिखे हैं, पूछते हैं इनसे कि क्या दर्शाता है इनसे। तो हाँ जी भैया बताइए, जो गांधी जी का 3 बंदर है ये क्या बोलना चाहते हैं? सबसे पहले ये गांधी जी का बंदर फर्स्ट वाला, और गंदी चीज है अगर आपके सामने आंख के सामने आ जाए अच्छा तो आंख को इस तरफ पलक को झपक लेना चाहिए। अच्छा, 2 नंबर बंदर क्या बोलते हैं? इसको नहीं पता है मेरे को। अगर कोई गंदा बात करता है तो उसको मतलब अपना अनुभव है, जैसे कान मूंद लो, गंदा चीज नहीं सुनाई देना चाहिए अपने ब्रेन को, ठीक है।